subscribe and press the bell icon on the YouTube app and never miss an update from Being Allrounder. नमस्कार दोस्तों, बीइंग सुपर कंज्यूमर में आप सभी का स्वागत है इस वेब सीरीज़ में। तो आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं ईबे से आया हुआ ये पैकेज। और अगर आपको किसी भी छोटी बच्ची को गिफ्ट करना होगा वॉच, तो हम यहाँ पे अनबॉक्स करने वाले हैं इस अच्छे वॉच को। तो लेट्स ओपन दिस वॉच। तो बहुत अच्छी पैकेजिंग है ईबे की तरफ से। तो फटाफट से हम इसको ओपन करते हैं और आपके सामने पेश करते हैं। सो ये है वो वॉच और ये अभी ट्रेंडी फैशन है, गर्ल्स को बहुत अच्छा लगता है। तो ये मैंने जनरली गिफ्ट करने के लिए, मेरे घर में जो छोटी बच्ची है उसका बर्थडे के लिए मैंने गिफ्ट करने के लिए लिया हुआ है। और उसमें आपको अच्छी बात यह है कि एक्स्ट्रा सेल भी मिल रहा है, फ्री सेल, जो बहुत अच्छी बात है। यानी कि अगर ये सेल आपका 1 साल के बाद ख़राब हो जाए फिर भी आपको ये एक्स्ट्रा सेल दिया हुआ है इसी पैकेज में। और ये बहुत ही चीप प्राइस में मिल रहा है आपको ईबे पे। इसकी जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में देने वाला हूँ। और इसकी जो क्वालिटी है बहुत अच्छी है। ईबे की तरफ से जो पैकेजिंग आई थी ये भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, कितनी अच्छी तरीके से सेफ्टली एकदम पैकेजिंग आई थी। और यहाँ पे मैंने ओपन करते हुए भी एक छोटा सा स्निक पीक डाला हुआ है। तो ये वॉच आपको मिलेगा तकरीबन 199 रुपीज़ में। और इसकी जो क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो ये आप ज़रूर खरीदिएगा। और बस यही आपसे आज कहना था। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक दिस वीडियो, शेयर कीजिए। और इसी तरीके से हम बीइंग सुपर कंज्यूमर इस वेब सीरीज़ में आपको अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग करते रहेंगे। तो बाय बाय फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो के साथ जरूर मिलेंगे। जय हिंद, जय महाराष्ट्र, पीस आउट।